दोस्तों ये बंदा टिकटॉक पर एक वीडियो देखता है जिसमें कि एक कपड़े को अगर पानी में देर तक रखो तो वो एक स्लाइम में बदल जाता है, जिसके बाद आपकी तरह इस बंदे को भी बिल्कुल यकीन नहीं होता और ये बंदा भी इसको घर पर ट्राई करने के बारे में सोचता है। उसके बाद ये बंदा भी इस कपड़े को अपने घर पर मंगा लेता है और उसके बाद ये बंदा इस कपड़े को निकाल लेता है और उसके बाद ये बंदा इस कपड़े को एक जगह रख देता है। उसके बाद ये बंदा एक गिलास को लेता है और उसके अंदर पानी को भरने लगता है और जैसे ये बंदा इस गिलास के अंदर पानी को भर लेता है उसके बाद ये बंदा इस कपड़े को इसके अंदर रख देता है। अब क्या ये कपड़ा स्लाइम में बदलेगा तो वो जानने से पहले हे मेरे प्रभु, जो भी इस वीडियो को देख रहा है ना उसके माता पिता की उम्र को बढ़ा देना। लेकिन उसके लिए करना क्या पड़ेगा, आपको इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना पड़ेगा। तो गाइस जैसे ये बंदा 24 घंटे बाद आके देखता है तो ये कपड़ा तो सचमुच में एक जेली में बदल जाता है। मतलब गजब यार।